सबसे पहले जोहार। हमारे और आपके यूट्यूब चैनल विलेज लाइफस्टाइल में बहुत बहुत स्वागत है। आज भाभी कह रही थी मछली पकड़ने के लिए। मछली पकड़ने के बाद आज इसके साथ सब्जी बनाएंगे। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है। तो चलते हैं मछली पकड़ने के लिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, साथ में एक लाइक कर दीजिए। यहाँ मछली नहीं है और एक जगह जाएंगे।
मेरी भाभी का हाथ थोड़ा प्रॉब्लम है, इसलिए मेरी मम्मी मछली काटेंगे। ये देखो, ये क्या माछ है। मेरी मम्मी मछली को धो रही हैं। हाँ, ini sama lah kan teman kita belum tahu. Ada kau tahu? और देखो देखो ना देखो हाँ देखो ना देखो अब सब कुछ रेडी हो गया है। अब भाभी सब्जी बनाएंगे। वीडियो में कुछ गलती रह गई तो कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।